को सब्सक्राइब कर दें। ये जो सामने आपको नज़र आ रहा है इसको क्लिक करें, सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो को लाइक कर दीजिए जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। NNS बर्ड्स फार्म जी, आज आपके सामने जो वीडियो चल रही है ये फॉर सेल बर्ड हमारी तरफ से। ये येलो रिंगनेक का पेयर है जी। येलो रिंगनेक का पेयर वेरी हॉट आइटम है इस वक्त मार्केट में, और बहुत वैल्यूएबल रीसेल वैल्यू वाला पेयर येलो रिंगनेक। ये ब्रीडर पेयर है जी। फर्स्ट ब्रीड इसने पिछले सीज़न फर्स्ट ब्रीड की थी इसने। अभी ये वाला जो सीज़न आएगा इसमें सेकंड ब्रीड होगी, यानी यंग ब्रीडर पेयर है। बेहतरीन, खूबसूरत, एक्टिव, हेल्दी, माशाल्लाह लेंथी भी है, फुल बेहतरीन साइज़ में, बेहतरीन मैंगो शेड कलर और बेहतरीन आइज़, इसकी फ्लाइंग्स, इसके विंग्स, इसके फ्लाई फीदर, इसकी जो टेल, नेल, लेग्स, टांगे, पंजे, हर चीज़ माशाल्लाह ओके है जी। फ़िज़िकल फ़िटनेस के हिसाब से और ख़ूबसूरती ब्यूटी के हिसाब से भी माशाल्लाह 100% ओके है जी। और इसकी जो एवरेज की आवाज़ इसकी आई पिछले सीज़न में, इसकी जो एवरेज इसकी निकली थी वो 3 चिक्स इसके एक क्लच में थे, 2 क्लच इसने किए थे जी। और फर्स्ट ब्रीड थी इसकी। अब इंशाल्लाह ये इस साल सेकंड ब्रीड करेगा। तो बेहतरीन पेयर है और बहुत हॉट आइटम है मार्केट में इस वक्त। येलो की बड़ी डिमांड है माशाल्लाह। अच्छा पेयर है जी। इसके जो बाकी डिटेल है वो ऑन कॉल नंबर आपको स्क्रीन के सामने चल रहा है। डिस्क्रिप्शन में हमारे जो फेसबुक आईडीज़ हैं उस पर जो लगते हैं पोस्टें लगती हैं, और जो व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक्स हैं वो अवेलेबल हैं, और उधर नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। जो बाकी डिटेल चाहिए वो कॉल के ऊपर जो भी डिटेल चाहिए वो मिल जाएगी इंशाल्लाह। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक कर दिया कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। ये लेफ़्ट वाला मेल है, राइट पे फीमेल है।